देखिए दोस्तों, कैसे इस ट्रक ड्राइवर ने पुलिस वालों की सारी अकड़ निकाल दी। जी हाँ दोस्तों, आपने एकदम सही सुना। दरअसल जब ये ड्राइवर अपना ट्रक बिहार लेकर जा रहा था तो ये हरामखोर पुलिस वाले सुनसान जगह पे ट्रक रोककर 1000 रुपए की घुस मांग रहे थे। और जब ड्राइवर ने पूछा कि तुम कौन से थाने से हो, तो पुलिस वाले ने बदतमीजी दिखाते हुए ट्रक का सामने वाला शीशा तोड़ दिया। तभी गुस्से में आकर ड्राइवर ने पुलिस वाले की गाड़ी की चाबी निकाल ली और वही रोड पे भगा भगा कर मारा। दोस्तों, ट्रक ड्राइवर ने सही किया क्या? वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में